हाय, दवातिका शो में आज बनने जा रही है कोल्ड एंड कफ की होम रेमेडी। यानी कि बहुत एक तो आसान सी रेमेडी है, घर में बहुत इजीली बन जाएगी। और आपकी खांसी के लिए, आपके सर्दी के लिए, अगर आपको लग रहा है कफ हो गया है, खांसी है, ज़ुकाम है, हल्के शरीर में हरारत सी हो रही है, तो आप इसको लेकर आराम से रात को सो जाइएगा और आपको काफ़ी रिलीफ महसूस होगा। बनाने में भी बहुत ईजी है। आइए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैं ले रही हूँ 1 बड़ा चम्मच देसी घी। आप यहाँ पे चाहें तो घी की क्वांटिटी कम कर सकते हैं। इसमें हम ले रहे हैं 2 चम्मच बेसन। ये एक सर्विंग के हिसाब से सफिशेंट है। अब बेसन को इसमें अच्छे से भून लेना है। तो बेसन जो है वो घी के साथ सिक रहा है, तो बड़ी ही अच्छी सी खुशबू आ रही है। ध्यान रखिएगा कि इसको आपको सेकना अच्छे से, कच्चा नहीं रहना चाहिए, ठीक है। ये देखिए कलर चेंज हो गया है। अब मैं इसमें पानी डाल रही हूँ 1 गिलास। ठीक है, अब इसमें हम सीजनिंग कर देते हैं कुछ। सबसे पहले आधा चम्मच जिंजर पाउडर यानी सौंठ पाउडर। आधा चम्मच ही मैंने काली मिर्च ली है। मुझे तेज़ पसंद है, आपको कम चाहिए तो आप कम कर लीजिएगा। और आधा चम्मच ही, ये छोटा वाला चम्मच है, इलायची पाउडर। और इसमें हमने लिया है थोड़ा सा केसर का पानी। ये देखिए केसर पानी भिगो रखी है मैंने, ये मैं इसमें ले रही हूँ। केसर ऑप्शनल है, लेकिन अभी सर्दी का टाइम है, डालेंगे तो सही रहेगा। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब मिठास के लिए मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ गुड़ का। आप चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन गुड़ का करें तो ज़्यादा बेहतर है। ये एकदम देसी गुड़ है जिसका मैं यूज़ कर रही हूँ। ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर लीजिएगा। ये देखिए इसकी ये कंसिस्टेंसी इस तरीके से है। थोड़ी देर में गुड़ इसमें मिक्स हो जाएगा। और इसी के साथ जो मुझे इसमें बहुत अच्छी लगती है वो है ये बादाम की कतरन। ये भीगे हुए बादाम है, आप देख रहे हैं ना। इस बादाम को मैंने भिगोया और कट कर लिया है। अब ये मैं ले रही हूँ उसमें 1 बड़ा चम्मच। वैसे आप इसकी क्वांटिटी अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये देखिए जल्दी से तैयार हो गया ना। तो तैयार है हमारी कोल्ड एंड कफ होम रेमेडी। और ये पीने में भी बहुत अच्छी लगती है। आप इसे ट्राई ज़रूर से करके देखिएगा।